हेलो एवरीवन, दिस इज डाइटिशियन नागमा स्मृति। जब भी कभी आपको कफ इन्फेक्शन एंड फ्लू जैसी प्रॉब्लम हो तो कोई भी मेडिसिन लेने से पहले अपने किचन में रखा हुआ दो ऐसा स्पाइसेस है, आप उसे इस्तेमाल जरूर करें। अदरक और हल्दी दोनों में ही एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होता है, एंटी वायरल प्रॉपर्टी होता है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी होता है, एंटी फंगल प्रॉपर्टी होता है। दोनों ही एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। तो अदरक वाली चाय हो या हल्दी वाला दूध हो, दोनों ही आपको बहुत सारी बीमारी से प्रोटेक्ट करता है। तो जब भी कभी आपको इन्फेक्शन एंड फ्लू जैसी प्रॉब्लम हो तो सोने से पहले 1 कप हल्दी वाला दूध और मॉर्निंग में अदरक वाली चाय जरूर लें, क्योंकि इसकी बहुत ज्यादा ही मेडिसिनल वैल्यू है।